हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम। आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद कर रही हूँ आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने काम में व्यस्त होंगे। दोस्तों, आप सबके बीच में एक गीत गाऊंगी। अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। पहले यहाँ का लोकेशन देखिए आप लोग, कितना ही सुंदर, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और मैं वीडियो बना रही हूँ, शाम का समय है। आप सबके बीच एक भजन सुनाऊंगी। सुंदर नारी भजन बिना चूकी, सुंदर नारी हो भजन बिना चूकी, भजन बिना चूकी, कीर्तन बिना चूकी, सुंदर नारी हो भजन बिना चूकी। पहली बार मारबू तो होबू बिलरिया, पहली बार मारबू तो होबू बिलरिया, रहबू तू कोने कोने ढूंकी, सुंदर नारी हो भजनिया बिना चूकी, सुंदर नारी हो भजन बिना चूकी। दूसरी बार मारबू तो होबी बीछी, दूसरी बार मारबू तो होबी बीछी, तोहरे नियाड़ावा पे धरी रहेलू की, सुंदर नारी हो भजनिया बिना चूकी, सुंदर नारी हो भजन बिना चूकी, भजन बिना चूकी, कीर्तन बिना चूकी, सुंदर नारी हो भजनिया बिना चूकी, सुंदर नारी हो भजन बिना चूकी। तीसरी बेर मारबू तो होबू कुकुरिया, तीसरी बेरी मारबू तो होबू कुकुरिया, रहीबू घरे घरे लापी, सुंदर नारी हो भजन बिना चूकी, सुंदर नारी हो भजन बिना चूकी, भजन बिना चूकी, कीर्तन बिना चूकी, सुंदर नारी हो भजन बिना चूकी, सुंदर नारी हो भजन बिना चूकी। हमारी भजन आप लोग को अगर अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। बाय, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।